नमस्कार साथियों। तो आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वह है कनिष्ठ सहायक भर्ती या फिर अन्य आगामी भर्तियां जो यूपीटीपीएससी के द्वारा होनी है, जिसमें कि टाइपिंग मांगी गई है। तो इन सब चीज़ों की यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं और हम इसमें जो बताने वाले हैं वो टाइपिंग के बारे में। बहुत से कैंडिडेट परेशान होते हैं कि टाइपिंग को लेकर आप फॉर्म डालते हैं और टाइपिंग स्टार्ट कर देते हैं। आपको टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं पता और टाइपिंग आप स्टार्ट करते हैं तो आपकी पढ़ाई भी डिस्टर्ब होती है और टाइपिंग में आपको कोई ख़ास सफलता नहीं मिलती है। 1 घंटा 2 घंटे टाइपिंग करने से कोई ख़ास सफलता नहीं मिलेगी, भले ही आप 4-5 महीने करें। मैं आपको 100% श्योरिटी के साथ ही कहता हूँ, क्योंकि मैंने खुद ये चीज़ एनालाइज़ की है। और एक गलतियाँ बहुत से कैंडिडेट करते हैं कि फॉर्म फिल किए और टाइपिंग स्टार्ट कर दी। तो ये सब चीज़ें से दूर रहें और मैं आपको बताता हूँ कि कब आपको टाइपिंग स्टार्ट करनी है। सबसे पहली बात, अगर आपके पास घर का सिस्टम है तो आप थोड़ा बहुत उंगलियां फिट करने का सोच सकते हैं कि आप उंगलियां फिट कर लें कीबोर्ड पे और एक मोटी आइडिया लग जाए कि कौन सी की कहाँ पे है और कीबोर्ड को बिना देखे आप प्रेस कर सके जो की हो। बस इतना आप अगर फिट कर लेते हैं, अपने आप को इसमें सहज कर लेते हैं, तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ होगी। अगर आपके पास सिस्टम नहीं है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको ध्यान रखना है, जैसे ही आप एग्ज़ाम कंप्लीट हो आपको टाइपिंग के लिए किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का सहारा लेना चाहिए और एक 2 महीने आप कम से कम उंगलियां फिट करना सीख लें। बस इतना कोचिंग का सहारा लें। ये नहीं आपको वहाँ स्पीड इम्प्रूवमेंट मिल जाएगा, कतई नहीं मिलेगा। आप वो 500-1000 रुपये जो भी लेते हैं मंथली, वो केवल आपको उंगलियां फिट करा देते हैं और 1-1.5 घंटे में आपका जो है टाइपिंग स्पीड नहीं बढ़ने वाली इतनी जल्दी। तो ये चीज़ें होती हैं और कैंडिडेट इसमें ही धोखा खाता है और परेशान होता है। अच्छी खासी फीस भी पेमेंट करते हैं इंस्टीट्यूट को, फिर भी यहाँ पे कोई ख़ास बेनिफिट नहीं मिलता है। तो इन सब चीज़ों को यहाँ पे लेकर मैं सम्मिलित करने वाला हूँ और मैं आपको बताऊँगा कि आपको टाइपिंग कब स्टार्ट करनी चाहिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं बिगिनर, जिसको कुछ नहीं आता। इनको टाइपिंग थोड़ा बहुत उंगलियां फिट करने का ट्राई करते रहना चाहिए। भले ही आपके पास सिस्टम न हो, घर में कीबोर्ड किसी का मांग लाएँ या फिर ख़रीद लें। जिब्रोनिक का सबसे सस्ता 150 के आसपास आता है, वो ख़रीद लें। उसमें उंगलियां फिट करने का सोचिए, बस इतना काफ़ी है। देख के ही फिट करें, मगर फिट करें कि उंगलियां यहाँ पे बैठ रही, इतना। और एक रो करके आपको पहले मिडिल वाली लाइन देखना है, फिर अपर लाइन, फिर लोअर लाइन, तीनों लाइन को आपको देखना है। फिर नंबर वाली बाद में आती है। नंबर वाली को ज़रूरी नहीं है आपको देखना, क्योंकि नंबर वाला 1-2 नंबर अगर आते भी हैं तो आप एग्ज़ाम हॉल में उसको देख भी कर भी टाइप कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। ये 3 रोज़ पे आपकी उंगलियाँ फिट होनी चाहिए। तो टाइपिंग का सबसे बेस्ट समय क्या है, इस पर चर्चा कर लेते हैं। टाइपिंग का सबसे बेस्ट समय जो मैंने चूज़ किया था वह था एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आने के बाद। और आपने देखा कि मेरी अगर पुरानी वीडियो आप देख रहे होंगे तो इंग्लिश में 45 और हिंदी में 33, मतलब 33 वर्ड पर मिनट मेरी स्पीड निकली थी। और यह स्पीड कितनी, लगभग 2 महीने में ही निकली थी। और मैंने खुद का लैपटॉप परचेज़ किया था और कीबोर्ड मैंने 2 जिब्रोनिक और लिनोवो के परचेज़ किए थे। मुझे कोई ख़ास सपोर्ट ऐसा नहीं मिला था जो मुझे बताए, गाइड करे कि इस तरीके से टाइपिंग करें। मैं यूट्यूब का सहारा और गूगल के सहारे ही यहाँ पे टाइपिंग कंप्लीट की और मैंने टाइपिंग निकाली भी। तो इसलिए मुझे लगता है कि बहुत से लोग व्यूज़ के चक्कर में या फिर कुछ लोग आप लोगों का भला नहीं सोचते, इसलिए मिसगाइड करते रहते हैं। तो इस चैनल पे आपको मिसगाइड नहीं, केवल गाइड मिलेगी और अच्छी गाइड मिलेगी कि आपको कब यहाँ पे स्टार्ट करनी चाहिए, अच्छा टाइम क्या होता है जो टाइपिंग स्टार्ट करने का। तो टाइपिंग स्टार्ट आपको एग्ज़ाम के रिज़ल्ट के बाद ही करनी है, अगर आप सिस्टम अरेंज कर सकते हैं तो ठीक है। वरना आपको क्या है, एग्ज़ाम दे कर आएँ, अगर आप 70% के ऊपर हैं मार्क्स तो आपको टाइपिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए। अगर आपके पास सिस्टम अवेलेबल नहीं है तो आपको कोचिंग वगैरह का सहारा लेना पड़ेगा, तो उसमें आप तब से स्टार्ट कर दीजिए। और तीसरे कैटेगरी के आते हैं लोग जो थोड़ा बहुत टाइपिंग जानते हैं, तो उनको टाइपिंग से कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। उंगलियां अगर आपकी फिट हैं तो एग्ज़ाम का रिजल्ट जैसे आता है मुख्य परीक्षा का,
और आप टाइपिंग स्टार्ट करें। 1.5 से 2 महीने में आपकी इंग्लिश 45 से 50 और हिंदी 35 से 40 वर्ड पर मिनट स्पीड हो जाएगी। और दोनों को आपको बारी बारी से 2-2 घंटे ग्रुप बना लीजिएगा, उसमें करिएगा। और एग्ज़ाम हॉल मतलब कि एग्ज़ाम हॉल में आपको डरना नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। एग्ज़ाम के रिज़ल्ट के बाद अगर टाइपिंग स्टार्ट करते हैं तो आपको कितना टाइम देना पड़ेगा। सबसे पहले ये बात मैं बता दूं, अगर आप कुछ नहीं जानते हैं और एग्ज़ाम हॉल में आप टाइपिंग देने जा रहे हैं और एग्ज़ाम में पास हो चुके हैं तो आपको 10 से 12 घंटे मैं आपको बता दूं केवल सोता था 6-7 घंटे, बाकी 2-3 घंटे और निकाल दीजिए जो भी अन्य कार्य हैं। बाकायदा मैंने 1.5-2 महीने यही किया, हर टाइम टाइपिंग और हाथ और पैर और पूरा शरीर इस तरीके से दर्द करता था जब बैठ के मैं टाइपिंग करता था, मैं आपको कह नहीं सकता। और मैंने बहुत दिक्कत हुई, मेरे फैमिली में लोगों ने मेरी हेल्प भी की। और जब दर्द होता था पैर में, हाथ में और बहुत से चीज़ें यहाँ पे आपको फेस करनी पड़ सकती हैं, मगर आपको घबराना नहीं। दर्द हो थोड़ा बहुत रेस्ट लें और दबवा लें, किसी से अगर हो सके मालिश करवा लें, उसके बाद आप दोबारा स्टार्ट करिए। ऐसा नहीं कि मालिश करवा लें 1-2 दिन वेट करें, ऐसा ना करें, तुरंत स्टार्ट करें, फिर दर्द करे फिर आप मालिश करवा लें। तो इससे क्या होगा, आपकी टाइपिंग स्पीड इम्प्रूव होगी। दर्द करने का मतलब कि आपका जो शरीर है दूसरे तरीके के काम सीख रहा है। कोई भी आप नया काम करते हैं, दौड़ भी लगाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, देखेंगे आपका शरीर दर्द करेगा। तो कोई भी नया काम करेंगे तो शरीर दर्द करेगा, यह लाजमी है। तो इसलिए दर्द से अगर आप आराम करने लगेंगे तो निश्चित रूप से आप कुछ नहीं कर पाएंगे और टाइपिंग में फेल हो सकते हैं। तो दर्द से आपको दूर रखिए, दर्द हो तो मालिश ज़रूर कराएं कोई भी तरीके से, और टेबलेट वगैरह ना खाएं। ध्यान रखिए, कुछ लोग टेबलेट का सहारा ले लेते हैं जो कि गलत होता है। टेबलेट का सहारा ना लें और टाइपिंग में जो भी है आप जी जोर लगाकर मेहनत कर दें, क्योंकि जो भी आगामी परीक्षाएं जूनियर असिस्टेंट का या कनिष्ठ सहायक या अन्य भर्तियाँ, लिविक की बहुत सी भर्तियाँ आने वाली हैं, तो उनमें टाइपिंग आपके लिए बहुत ही उपयोगी होती है। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना टाइपिंग के बारे में, जो बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि टाइपिंग में बड़ा कन्फ्यूजन है, क्या मैं टाइपिंग पास कर पाऊँगा या नहीं। तो मैं जीता जागता उदाहरण हूँ, मैंने पास की है। तो इसलिए मुझे भरोसा है कि अगर मैं जिस तरीके से कह रहा हूँ वैसे ही आप टाइपिंग करेंगे तो निश्चित रूप से आप पास हो जाएंगे। और मैं एग्ज़ाम के पहले ही आपको एक सॉफ्टवेयर बताऊंगा जो एग्ज़ाम जैसा सॉफ्टवेयर होगा। एग्ज़ाम हॉल में जो सॉफ्टवेयर मिलने वाला है सेम सॉफ्टवेयर का मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप प्रैक्टिस करेंगे 10-15 दिन। पहले मैं नहीं दूंगा, पहले इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि उसी पे आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप लापरवाह हो जाएंगे। ठीक है, आपकी अगर 30-35 स्पीड होती तो उस सॉफ्टवेयर पे आपकी 35 से 40 होगी स्पीड। ध्यान रखिएगा, इस तरीके का आयोग सॉफ्टवेयर यूज़ करता है। आयोग की मंशा यह नहीं होती कि आपको फेल किया जाए, केवल टाइपिंग होती कि आपको नॉलेज है टाइप करने का, बस इतना है। ठीक है, बाकी कोई ऐसी बात नहीं है कि आपको परेशान करने की मंशा है आयोग की, ऐसा कुछ भी नहीं। और टाइपिंग जो है बहुत ही आसानी से कुर्तीदेव, मंगल या फिर किसी भी रेमिंटन गेल, किसी पे भी हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं, सभी अलाउ हैं, जो भी आपको अच्छे लगे। मगर मेरा मानना है या मेरा सुझाव है, अगर आप नए सिरे से टाइपिंग स्टार्ट कर रहे हैं तो कुर्तीदेव पे टाइपिंग स्टार्ट करें, क्योंकि सभी ऑफिशियल काम कुर्तीदेव पे होते हैं। मैंने मंगल में टाइपिंग की थी, मंगल में पास की थी, मगर यहाँ पे आके मुझे कुर्तीदेव सीखनी पड़ी। अब मंगल मेरा गायब हो गया, मंगल मुझे बिल्कुल नहीं आता। अब मैं जब से यहाँ पे कुर्तीदेव टाइपिंग कर रहा हूँ तब से मंगल का नामो निशान समाप्त हो गया। हालांकि मंगल दोबारा सीखूँ तो सीख सकता हूँ, मगर अब जो है मंगल मेरे लिए बड़ी बात हो जाएगी सीखना। तो कुर्तीदेव पे सीखें, और अगर नए सिरे से सीख रहे हैं तो कुर्तीदेव पे सीखें, वैसे मंगल सीख सकते हैं अगर पहले से प्रैक्टिस है। बाकी आप लोगों के जो भी आपको अच्छा लगे कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो में मैंने आपको टाइपिंग से संबंधित कुछ एडवाइस दी है। मुझे आशा है कि आपको यह एडवाइस ज़रूर पसंद आई होगी। और भी कोई क्वेरी या सुझाव है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई अवश्य करूँगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।